अस्सलाम आदाब नमस्ते। मैं दरविश विशाल आपका स्वागत करता हूँ, आपका खैर मकदम करता हूँ। और बाहर बहुत खूबसूरत बारिश हो रही है जो कि मेरा पसंदीदा मौसम है, और औरतें मेरा पसंदीदा मौजू। पहले भी मैंने औरतों का हंसना उन्वान से एक नज़म आपके सामने पेश की थी, मेरी अम्मी की पसंदीदा नज़म। और आज फिर एक बार औरतों की ज़िंदगी का एक पहलू मैं आपके सामने लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मगर उससे पहले आज सुबह से ही मेरे जहन में एक शेर घूम रहा था जो एक अरसा पहले मैंने लिखा था। आज के दौर के हवाले से आप उसे सुन लें कि हर शय आमादा है हमको खाक करने के लिए, हर शय आमादा है हमको खाक करने के लिए, किस कदर हासिल है उनको बनते जाने का हुनर, किस कदर हासिल है उनको बनते जाने का हुनर। तो दोस्तों, ये दौर बेरोज़गारी का दौर है। बहुत सारे लोग अपना रोज़गार खो चुके हैं, खो रहे हैं और कुछ खोने वाले हैं। तो इस बेरोज़गारी के हवाले से एक और शेर जो मैंने कहा था कभी अपने पैगम्बरी दौर में, और वो शेर यूँ था कि गोया हर एक शख्स को है मेरी बेरोज़गारी का इल्म, गोया हर एक शख्स को है मेरी बेरोज़गारी का इल्म, कि जो मिला पूछा किया कर क्या रहा हूँ आजकल, कि जो मिला पूछा किया कर क्या रहा हूँ आजकल। और फैज़ अहमद फ़ैज़ साहब का तो खैर ये शेर है ही कि दुनिया ने तेरी याद से बेगाना कर दिया, तुझसे भी दिल फरेब हैं गम रोज़गार के। लेकिन तमाम ये रोज़गार की जब बात हम करते हैं तो कहीं ना कहीं ऐसा महसूस होता है कि मर्दों के बारे में, पुरुषों के बारे में बात हो रही है, इनमें औरतों का कोई ज़िक्र नहीं है। औरतें तो बस जो है वो मोहब्बत का मामला है, तुझसे भी दिल फरेब हैं गम रोज़गार के। तो आज जो नज़्म है जो मैं आपके सामने अब पढ़ने वाला हूँ, वो उसका उन्वान है औरतें करती रहती हैं अपना काम। एक बात मैं बहुत तहे दिल से साफ़ कर देना चाहूँगा यहाँ पर कि जो वोकेबलरी में यूज़ करता हूँ वो ख़ुद ब खुद निकलती है, उसके कोई मायने कोई थोपे हुए मायने उसके नहीं होते हैं। तो उसको आप जो मफ़हूम है, जो मौजू है, जो नज़्म का, जो गज़ल का, वो उसके बरक्स रख कर उससे वाबस्ता कर देख लिया करें तो बड़ी मेहरबानी होगी। तो मैं आपके सामने नज़्म पेश करता हूँ, औरतें करती रहती हैं अपना काम। औरतें करती रहती हैं अपना काम, मर्द मिलेंगे बेरोज़गार हर मुल्क में, हरामखोरी करते, हक जताते, अपनी नाकामयाबी का ठीकरा किस्मत और न जाने कहाँ कहाँ फोड़ते, बात बेबात खींचते गुर्राते, एक शेर कहकर फूलते, नुक्ताचीनी करते, पीकें थूकते, सिगरेटें फूंकते, एक दूसरे की माँ बहन करते, मर्द मिलेंगे बेरोज़गार हर मुल्क में, मगर औरतें करती रहती हैं अपना काम, मगर औरतें करती रहती हैं अपना काम। चींटियों से लेकर मधुमक्खियों, चिड़ियों से गिलहरियों, बंदरियों और इंसानों तलक, चींटियों से लेकर मधुमक्खियों, चिड़ियों से गिलहरियों, बंदरियों और इंसानों तलक अपने वजूद की हर नस्ल को मोतबर करती। वक्त गवाह है औरतें कभी बेरोज़गार नहीं रहीं, वक्त गवाह है औरतें कभी बेरोज़गार नहीं रहीं। दादियाँ, नानियाँ, माएँ, बहनें, बीवियाँ, बेटियाँ, काम वाली बाइयाँ, दोस्त, माशुकाएँ, वैश्याएँ, रखेल, संभाले रखा है औरतों ने अज़ल से मर्द नातवान का तवाज़ुन, उसका कारोबार, उसका खेल। दादियाँ, नानियाँ, माएँ, बेटियाँ, दादियाँ, नानियाँ, माएँ, बहनें, बीवियाँ, बेटियाँ, काम वाली बाइयाँ, दोस्त, माशुकाएँ, वैश्याएँ, रखेल, संभाले रखा है औरतों ने अज़ल से मर्द नातवान का तवाज़ुन, ये कारोबार, ये खेल।
عورت کی صحبت میں مطمئن رہتے ہیں، عورتوں کی صحبت میں مطمئن رہتے ہیں، پیڑ پودے، گائے، چڑیا، بچے اور بزرگ، ان کی ادھیڑ بنوں کے بیچ کہیں بنتی رہتی ہے یہ ٹوٹتی دنیا، ان کی ادھیڑ بنوں کے بیچ کہیں بنتی رہتی ہے یہ ٹوٹتی دنیا، سنبھلی رہتی ہے یہ پوری کائنات، وہ کہیں بھی ہوں کسی نہ کسی کے لیے کچھ نہ کچھ کر ہی رہی ہوتی ہیں، وہ کہیں بھی ہوں کسی نہ کسی کے لیے کچھ نہ کچھ کر ہی رہی ہوتی ہیں، اپنی دو کوڑی کی نوکری کا رونا روتے مردوں کو علم نہیں، اپنی دو کوڑی کی نوکری کا رونا روتے مردوں کو نہیں ہے علم کہ زندگی ان کی تنخواہ سے نہیں بلکہ عورتوں کی اس میں گزارا کرنے کی قوت سے چل رہی ہے، اپنی دو کوڑی کی نوکری کا رونا روتے مردوں کو نہیں ہے علم کہ زندگی ان کی تنخواہ سے نہیں بلکہ عورتوں کی اس میں گزارا کرنے کی قوت سے چل رہی ہے، لیکن یہ نہیں سمجھ پایا کبھی کہ آخر کیوں کرتی ہیں اتنی محبت بے روزگار مردوں سے کامگار عورتیں۔ تو یہ وہ نظم تھی جسے کہہ کے میں بہت بہت مطمئن محسوس کرتا ہوں۔ میں نے اپنی امی جان کو یہ سنائی تھی نظم، اس کا ایک حصہ میں نے انسٹاگرام پہ پوسٹ کیا تھا، اور کئی مہیلا متروں اور اپنی امی اور اپنی بیٹی ان سبھی سے تھوڑی بہت داد پانے کے بعد اور تھوڑی بہت شاباشی پانے کے بعد میں یہ نظم آپ تک پہنچا پایا ہوں، تو ان سب کا شکریہ، اور میں آپ سے اجازت لیتا ہوں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔